सो ही गाइस अनबॉक्सिंग फॉर एक और नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। तो गाइस इस वीडियो में अपन फुल रिव्यू करने वाले हैं बॉट रॉकर्स 335 का। और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। पिछले काफ़ी दिनों से मैं इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहा हूँ, लगभग 7-8 दिन हो चुके हैं इसे यूज़ करते हुए। सो अब फुल रिव्यू बनाने का टाइम आ गया है। सो चलो यार फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो एक्साइटेड, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस ये है हमारे बॉट रॉकर्स 335 का बॉक्स। टॉप पे लिखा हुआ है बी लॉक्ड एंड लोडेड, और इसमें आप देख सकते हो क्वालकॉम का एपेक्स है, CVC नॉइस कैंसिलेशन है। अगर बात अपन बैक साइड में करें क्या स्पेसिफिकेशंस दिए हुए हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लूटूथ 5.0 है, 40 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है, और 10 mm के ड्राइवर है, टाइप सी की चार्जिंग है, डुअल पेयरिंग है, 30 घंटे का बैटरी बैकअप है, IPX5 है, इसमें लो पावर कंजप्शन चिपसेट है और लो लेटेंसी है। तो ये इसके मेन फीचर्स थे, मेन हाईलाइटेड फीचर्स थे। बात अगर अपन प्राइसिंग की करें तो यहाँ पे 4000 प्राइसिंग बताई हुई है, लेकिन नॉर्मली आपको 1600-1700 रुपए में अमेजोन, फ्लिपकार्ट और बॉट की वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा। सो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। चैनल पे अभी एक गिवे चल रहा है और इसमें प्लीज जरूर पार्टिसिपेट करना। 3 प्रोडक्ट्स का गिवे किया है चैनल पे, तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसमें एक नेकबैंड भी है, तो जरूर पार्टिसिपेट करना। ये वाली वीडियो मैंने इसमें सब कुछ बताया है, फर्स्ट पेमेंट भी बताया है, गिवे कैसे पार्टिसिपेट करना सब कुछ बताया है। तो ये वीडियो देखने के बाद नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का, तो जरूर चेकआउट करना। ये वीडियो जरूर चेकआउट करना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, 20,000 सब्सक्राइबर्स का एम है, और इस वीडियो पे अपन 500 लाइक्स का एम रखते हैं। तो अगर अभी तक आपने लाइक के बटन को प्रेस नहीं किया है तो कर दो। सो गाइस सबसे पहले मैं बात करूंगा इसकी बिल्ड क्वालिटी की। सो ये जो नेक वाला पार्ट है गाइस, यहाँ पे इन्होंने बहुत ही सॉफ्ट रखा है नेकबैंड को, मतलब बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, और मतलब आप इसे आप कैसे भी कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बहुत सॉफ्ट नेकबैंड यहाँ पे इन्होंने यूज़ किया है। पर्सनली मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, ये बहुत सॉफ्ट है ये। अगर अपन आगे चलते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेटल का है, ये जितना भी फिनिश है पूरा मेटल का है, और मतलब इसके बाद ऊपर इसमें थोड़ा ग्लॉसी सा फिनिश दिया गया है। जैसे कि आप देख सकते हो बॉट की ब्रांडिंग है, यहाँ पे एक बटन है, ये आपको माइक और LED इंडिकेटर देखने को मिलता है। बैक साइड में आपको वॉल्यूम अप डाउन देखने को मिलता है, और ये आपको चार्जिंग मतलब जो पोर्ट देखने को मिलता है। तो ये पूरा मेटल का बेल्ट है, और बहुत पर्सनली मुझे बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। यहाँ पे इन्होंने थोड़ा प्लास्टिक का फिनिश दे दिया है आगे। अगर अपन आगे चलते हैं तो यहाँ पे इन्होंने बहुत ही अच्छी क्वालिटी का केबल यूज़ किया है। पर्सनली मुझे बहुत ही अच्छी लगी इसकी क्वालिटी, बिल्कुल भी टंगल नहीं करता है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी के मेटल बेल्ट से बने हुए मतलब ईयरपीस है, और बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। एक्स्ट्रा रबड़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, जिससे आपकी इन ईयर फिटिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। पर्सनली मुझे इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई, मतलब एकदम प्रीमियम प्रोडक्ट लगता है। पूरा मेटल और अच्छा प्लास्टिक मतलब यूज़ किया गया है, पूरा मेटल की फिनिश के साथ आता है। बहुत ही सॉफ्ट नेकबैंड यूज़ किया है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का वायर यूज़ किया गया है, और ईयरपीस भी बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं। तो प्रोडक्ट की बिल्ड क्वालिटी पर्सनली में मुझे तो बहुत अच्छी लगी, और बहुत ही तगड़ी बिल्ड क्वालिटी है। अगर मैं रेटिंग दूँ तो मैं दूंगा 8.5 आउट ऑफ 10। अब गैस बात करेंगे अपन चार्जिंग की और बैटरी बैकअप की। अब देखो कंपनी क्लेम करती है 40 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है, और 30 घंटे का बैटरी बैकअप देता है। 30 घंटे का बैटरी बैकअप मतलब आप ऐसा मान सकते हो कि 2 दिन की बैटरी लाइफ, क्योंकि आप 24 घंटे एक दिन में पूरे दिन इसको नहीं यूज़ करते हो, तो आराम से अपन मान सकते हैं कि 2 दिन की बैटरी लाइफ ये 1 घंटे की चार्जिंग में देता है। और बॉट की एक ऐसा चार्जिंग का फीचर है जिससे बहुत ही फास्ट चार्ज हो जाता है, 40 से 50 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है, और उसके बाद में आपको 25 घंटे से ज़्यादा का बैकअप दे देता है। लगभग 30 घंटे के आसपास का बैकअप दे देता है। लगभग आप आराम से मान सकते हो कि 1.5 दिन का बैटरी बैकअप आपको दे देता है। अगर आप आज चार्ज करोगे तो लगभग 1 दिन तो आपको चार्ज करने की कोई जरूरत है ही नहीं, और उसके नेक्स्ट डे आपको चार्ज करना पड़ेगा। तो बहुत ही तगड़ी बैटरी लाइफ है। अगर मैं रेटिंग दूँ तो मैं दूंगा 8.5 आउट ऑफ 10। देखो बात मैं करूँगा साउंड क्वालिटी की और बेस क्वालिटी की। पर्सनली मुझे प्रोडक्ट साउंड क्वालिटी और बेस क्वालिटी के कारण ही पसंद है, मतलब मुझे बहुत ही तगड़ी लगी इसकी साउंड क्वालिटी और बेस क्वालिटी। एक आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, पहले प्रोडक्ट 2000 में था, मतलब ये 2000 का प्रोडक्ट है। इससे पहले भी 1800, 1900, 2000 में बिकता था, लेकिन बॉट ने इसकी प्राइसिंग को घटा दिया और 1600 रुपये कर दिया है। और 1600 में अगर अपन इसके कंपेटिटर्स देखते हैं साउंड क्वालिटी और बेस क्वालिटी में, तो इसके लेवल का कोई भी कंपेटिटर नहीं है। बॉट ने रिसेंटली एक बॉट रॉकर्स 255 प्रो प्लस लॉन्च किए हैं, जो स्पेसिफिकेशंस में बहुत तगड़े हैं, लेकिन उनकी साउंड क्वालिटी और बेस क्वालिटी इसके लेवल की नहीं है। इसमें मतलब बहुत ही क्लियर वोकल
वोकल्स आते हैं, मतलब क्या बताऊँ, मतलब एकदम क्लियर वोकल्स आते हैं। जो इंस्ट्रूमेंट का साउंड है वो बहुत ही मतलब बूस्टेड आता है, बड़ी साउंड क्वालिटी और बेस क्वालिटी के साथ आता है। मैं बता नहीं सकता हूँ शब्दों से, ऐसी साउंड क्वालिटी और बेस क्वालिटी इस प्राइसिंग में आपको प्रोवाइड करवा रहा है। तो आप 100% इसे ग्रैब कर सकते हो। साउंड क्वालिटी और बेस क्वालिटी पर्सनली मुझे तो भाई बहुत पसंद आई। अगर मैं रेटिंग दूँ तो मैं दूंगा 9 आउट ऑफ 10। सो गाइस, अब कंक्लूजन और ओपिनियन की बात करते हैं, मेरा पर्सनली क्या मानना है इस प्रोडक्ट के बारे में उसकी बात करते हैं। तो गाइस, अगर मेरे पास 2000 रुपये हो तो 100% मैं इस प्रोडक्ट की तरफ जाऊँ, बिकॉज इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। सेकंड, ये बॉट की तरफ से आता है और बहुत ही प्रीमियम प्रोडक्ट लगता है, मतलब ऐसे आपको चीप फील बिल्कुल भी नहीं आएगी। थर्ड, इसमें आपको बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी और अच्छी बेस क्वालिटी देखने को मिलती है। फोर्थ, ये आपको 1.5 दिन का बैटरी बैकअप दे देता है। तो लगभग अगर आपका बजट 1500 है, 1600 है, 1800 तक आपका बजट है तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। और अगर आपका बजट 2000 है तो आप वन प्लस की तरफ जा सकते हो, लेकिन 1800 के नीचे अगर आपको एक बेस्ट नेकबैंड चाहिए तो ये भाई मतलब मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट है। इससे बेटर ऑप्शन आपके लिए कोई भी नहीं है। सो इसे ग्रैब कर सकते हो, जितना जल्दी हो उतना जल्दी ग्रैब कर लो। अगर मैं ओवरऑल इसको रेटिंग दूँ तो मैं दूंगा 9 आउट ऑफ 10। सो गाइस, इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको हेल्प हुई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। 500 लाइक्स का एम है। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे आपको ऑनेस्ट टेक वीडियोस देखने को मिलते हैं, ऐसी ही अनबॉक्सिंग आती रहती है, रिव्यू वीडियोस आती रहती है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और चैनल पर एक गिवे भी चल रहा है, उसमें जरूर पार्टिसिपेट कर लेना। और मुझे इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हो, राघव भाटी RV, वहाँ पर भी अपन बहुत एक्टिव रहते हैं, तो वहाँ पर भी फॉलो कर लो। इस वीडियो में इतना ही। जल्द एक नई वीडियो में। बाय बाय।